बंगोपसागर रे नुआ साइक्लोन सिस्टम सक्रिय आसंता 7 दिन मध्य ओडिशा रे भल वर्षा हेबो। प्रबल वर्षा रे भिजिबो उपकूलर आभ्यंतरीण। जून मासरे ओडिशा रे स्वाभाविक ठारू प्राय 47% कम वर्षा रेकर्ड करा जायथिबा बेले जुलाई प्रारंभरू राज्य पई एक बड़ आश्वासनजनक सूचना मिलिछि। बंगोपसागर रे एक नुआ साइक्लोनिक सिस्टम सक्रिय हेउथिबारु आगामी दिन में राज्य में प्रबल वर्षार पूर्वानुमान करा जायछि। आसंता 7 दिन मध्य भल वर्षा हेबो बोली सूचना देइछन्ति भारतीय पाणीपाग विभागर महानिर्देशक डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र। उत्तर बंगोपसागर एवं संलग्न बांग्लादेश उपर एक घूर्णिबलय केन्द्रीभूत रही। यह फल आसंता जुलाई 3 तारिख बेलू उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबो। ए लघुचापटी धीरे धीरे पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम दिग को गति करिबो। वर्तमान यह कौनसी अवपात बा गभीर अवपात रूप नेबार संभावना नाही, बरं एक साधारण लघुचाप हिसाब से गति करिबो। जदि अधिक धीर गति करिबो वर्षा अधिक हेबो। विशेषकर जुलाई 5 तारिख पर्यंत राज्य में अधिकांश स्थान में वर्षा हेबा सह केतेक जगार प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। समग्र जुलाई मासर पूर्वानुमान अनुसार उपकूल ठारू आरंभ करी आभ्यंतरीण ओडिशा पर्यंत विशेषकर केन्द्रीय अंचल में स्वाभाविक वर्षा बा स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा हेबो, जहाँकि आश्वस्तिकर खबर। ओडिशार उच्चभूमि और पूर्वघट्ट पर्वतमाला भली भौगोलिक स्थिति मौसुमी वायु सह प्रतिक्रिया करुथिबारु आभ्यंतरीण ओडिशा रे उपकूल अपेक्षा अधिक वर्षार संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।